क्या आप एक ऐसी जगह कदम रखना चाहेंगे जहां हर कदम पर मौत खड़ी हो? हाँ दोस्तों, ब्राज़ील का एक स्नेक आइलैंड है जहां इंसानों का जाना मना है। इस छोटे से द्वीप पर 4000 से भी ज़्यादा गोल्डन वाइपर्स रहते हैं। ये इतने जहरीले हैं कि इनका जहर इंसान का मांस पिघला सकता है। कहा जाता है कि यहाँ एक रस्वायकर मीटर पर एक सांप रहता है। ब्राज़ील की नेवी ने यहाँ आम लोगों की एंट्री पर पूरी तरह बैन लगा रखा है। क्या आप यहाँ जानना चाहेंगे? कमेंट्स में बताएं और ऐसी असंभव बातें जानने के लिए सब्सक्राइब करें।